ओम श्री धन्वंतराय नमः। आदरणीय मित्रों, प्रतिशय जुकाम बहुत खतरनाक बीमारी है, बहुत छोटी बीमारी है लेकिन बहुत ज़्यादा परेशान कर देती है। जब जुकाम हो जाता है 7-8 दिन तक मानो हम इस दुनिया में ही नहीं हैं। हम अपने सारे क्रियाकलाप भूल जाते हैं, अपने महत्वपूर्ण से महत्वपूर्ण काम भूल जाते हैं। जुकाम के साथ साथ सिर दर्द, हल्का बुखार, पूरे बदन में दर्द, निरंतरता से छींक आना, कई बार नाक से इतना पानी बह जाता है कि नाक छिल जाती है पानी पोंछते पोंछते। ऐसी अवस्था में क्या करें? बहुत औषधियां हैं। आज मैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण औषधि आपको बता रहा हूं जो बहुत ही सुलभ है। मित्रों, कभी भी इस बात का ख्याल रखें, जब भी जुकाम हो जाए ऐसी औषधि कभी ना लेवें जिससे वह तुरंत सूख जाए। वह आपके भीतर दम्मे का कारण बन सकता है। आपके लंग्स पे वह जो पानी है वह सूख के कप का रूप ले लेगा, सख्त कप बन जाएगा। आपके जो लंग्स के छिद्र हैं उनको बंद कर देगा और फिर वह दूसरी अनेकों बीमारियों को जन्म दे सकता है। कभी भी ऐसी कोई औषधि ना लें किसी के भी कहने से जो तुरंत जुकाम को रोक दे। वह बहुत ही घातक है। उसका परिणाम आपको बाद में पता चलता है। उस समय तो आप रिलीफ में आ जाते हैं, लेकिन परिणाम आपको बाद में पता चलता है। बड़ा खतरनाक परिणाम उसका आ सकता है। तो ऐसी औषधि का उपयोग करें जो हमारा वह तरल बह रहा है उसको और अधिक बहने में हमारी सहायता करे। जो 3 दिन में बहना है वो अभी 2 घंटे में बह जाए और पूरा तरल बह के और हम शांत हो जाएं, हम स्वस्थ हो जाएं। ऐसी औषधि का उपयोग करना चाहिए। ऐसी औषधि है नींबू। क्या करें मित्रों, एक कागजी नींबू ले लें, अच्छा पुष्ट बिना दाग वाला, और उसको 1 गिलास पानी के साथ आग पे खोलाएं। 1 गिलास पानी ले लें, उसमें 1 नींबू डाल दें, उसको आग पे खोलाएं। जब पानी आधा गिलास रह जाए तब उसको उतारें आग पर से, उस नींबू को निकाल लें, उस पानी को फेंक दें। फिर 1 गिलास सुसुम पानी, ताज़ा दूसरा सुसुम पानी ले लें, यानी कि हल्का सा गर्म पानी, फिर दूसरा ताज़ा ले लें। उसमें उस उबले हुए नींबू को काटें बीच में से और उसको निचोड़ दें। आधा चम्मच अदरक का रस उसमें डाल दें, 2 चम्मच शहद डाल दें, 2 काली मिर्च का पाउडर बना के डाल दें और उसको चम्मच से अच्छे तरीके से घोलें और रोगी को पिला दीजिए। 1 बार सुबह में पिला दीजिए, 1 बार दोपहर में पिला दीजिए, 1 बार इसी प्रकार से आप संध्या में पिला दीजिए। जितना पानी 7 से 9 दिन में बहना है वह सारा बह जाएगा। रात होते होते आपके शरीर की सारी अकड़न जकड़न दर्द सब गायब हो जाएगा। सुबह आप बिल्कुल स्वस्थ सो के उठेंगे। कहाँ जुकाम चला गया पता भी नहीं चलेगा। अभी के लिए इतना ही। आपने मुझे ध्यान से प्रेम से सुना, उससे मैं बहुत अनुग्रहित हूँ। सभी मित्रों को मेरा प्रणाम, धन्यवाद। हर हर महादेव।